हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है ईपी गियर में। एंड आज हम एक खुद के लिए छोटा सा पीसी बिल्ड कर रहे थे। छोटा सा पीसी लो बजट में, काफ़ी लो बजट पीसी बिल्ड पर सारे लगभग नए कंपोनेंट, सिर्फ मेरा कैबिनेट को छोड़ करके। कैबिनेट मेरा पुराना पड़ा था, तब उसी को यूज करेंगे। बाकी सारे नए कंप्यूटर के ऊपर और काफ़ी अच्छा परफॉर्म इसमें हम लास्ट में तुमको गेमिंग बेंचमार्क हो गया शो कर देंगे कि वो कैसा वर्क करता है। तो जैसे कि मेरे पास कुछ प्रोडक्ट है, जैसे कुछ बाय किए थे। ये हमारा SSD है P1 कुछ चल का 500 GB MB 3600 का मेरे को डिस्काउंट में पड़ा। ये लिए है और दिखाते हैं। और ये हमारा कैबिनेट है NX 200। ये बहुत पहले बाय किए थे, जब हम करीब 2 साल पहले एक पीसी बिल्ड किए थे Ryzen 5 2400G APU पर। तब ये कहते ये उस समय से रखा हुआ है। तो फाइनली हम जा रहे हैं अपना पीसी बिल्ड करने के लिए। आगे बेली रोड है हनुमान मंदिर चिड़ियाघर के पास, और हम अभी जा रहे हैं SP वर्मा रोड SL मल्टीमीडिया, जहाँ हम लोग के पास बात किए थे। तो फिर डायरेक्ट हम वहाँ जाके मिलते हैं। तो फाइनली हम पहुँच गए पटना के SL मल्टीमीडिया शॉप पर। ये हमारा कुछ कंपोनेंट है जो हम लोग तुम लोग दिखा देते हैं, प्राइस के साथ दिखा देते हैं। जैसे हमारा प्रोसेसर है, दोनों एफ सीरीज का प्रोसेसर, क्योंकि इसमें हम अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगाने वाले हैं। एक 10100F है, एक 10105F है। दोनों में से डिफरेंस, दोनों 10th जनरेशन का i3 है। डिफरेंस बस इतना है, इसका बेस क्लॉक है 3.6, इसका बेस क्लॉक है 3.7, इसका बूस्ट क्लॉक है 4.3, इसका बूस्ट क्लॉक है 4.4। तो वही डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम है। और इसका जो स्टॉक कूलर आता है, इसका थोड़ा सा बेटर आता है, वो ब्लैक कलर का जो आता है, इसका वही पुराना वाला आता है। अब प्राइस की बात करें तो दोनों में मेरे को 200 रुपये का 200-150 रुपये में डिफरेंस मिलेगा। परफॉर्मेंस में कुछ ऐसा खास डिफरेंस नहीं है, जो भी मिल जाए वो ले सकते हो। इसका प्राइस की बात करो तो 7500 से 7600 रुपये के आसपास ये मिल जाएगा एफ सीरीज। इसका बात करोगे तो 7700-7800 के आसपास ये मिल जाएगा। दोनों जो मिल जाए वो बाय कर सकते हो। मदरबोर्ड हमारा है, एक 410, एक है 510। दोनों मदरबोर्ड अच्छा है। उसमें भी क्या प्राइस की एबिलिटी है उसकी वजह से बाय कर सकते हो। अगर दोनों में ज़्यादा डिफरेंस है तो 410 पे ऊपर जा सकते हो, नहीं तो फिर कम, अगर 100-150 का अंतर है तो आप 510 ले सकते हो। जैसे इसका प्राइस मेरे को यहाँ मिला 5400 रुपया, इसका प्राइस मिला मेरे को यहाँ 5600 रुपया। 200 का डिफरेंस है, तो भी दोनों से बाय कर सकते हो। और जैसे ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो एक ये है 1030 ग्राफिक्स कार्ड, ये 2GB DDR5 में आता है। एक ये है इसी बजट के सेम प्राइस में ये भी आता है लगभग में, पेन का T400। फिर दोनों जो बेटर लगे वो बाय कर सकते हो। ये आता है पेन का जो T400 2GB DDR6 क्वाड्रो स्टिच का ग्राफिक्स कार्ड है। कैसा परफॉर्म करता है जाके वीडियो दे सकते हो, उसके हिसाब से फिर दोनों में डिसाइड कर सकते हो क्या बाय करना है। फाइनली जो अपने पीसी में मिले लगा रहे हैं वो है मदरबोर्ड H510M Pro। ये मदरबोर्ड में लगाएंगे। और ये प्रोसेसर 105F i3 का 105F। और ग्राफिक्स कार्ड दोनों है। ग्राफिक्स कार्ड का तो बेंचमार्क जाके हमारे चैनल पर देख लो, जो बेटर है तुम उसको डिसाइड कर सकते हो क्या लेना चाहिए एडिटिंग में, गेमिंग में, उसके हिसाब से। तो मेरे को तो कोई सा भी चलेगा। एक डिस्प्ले के लिए ग्राफिक्स कार्ड वो हम लेंगे। और ये दोनों रैम है, ये दोनों मेरा रैम अपना पुराना पीसी का रैम है, अपने घर से निकाल के लाए हैं। और ये 500 रुपये का MB जो हम अमेजोन से बाय किए थे, 36 रुपये का आसपास मेरे को पड़ा था डिस्काउंट में। ऐसे तो उतना मिलता नहीं है, पर ऑफर था तो हम बाय कर लिए थे। तो करते हैं अपना पीसी बिल्ड।
फाइनली ये जो हमारा सिस्टम है i3 वाला ये पूरा तैयार हो गया है। इसमें हम करीब 1 मंथ तक हम यूज़ कर रहे थे T400 एंड उसका जो गेमिंग बेंचमार्क होगा वो तुम्हारा यहाँ ऊपर आइकन में दिख रहा होगा, वो जाकर देख सकते हो। लेकिन हम इसमें लगाए हैं अभी NVIDIA का RTX 3050 ग्राफिक्स कार्ड, ये 8 GB में आता है। एंड इसमें बेंचमार्क दिखाएंगे कि अगर एक बहुत ही अच्छा 1080p हाई स्ट्रीमिंग के लिए, गेमिंग के लिए सही रहेगा i3 10th जनरेशन और RTX 3050 ग्राफिक्स कार्ड। एंड इसका हम कुछ गेम का बेंचमार्क शो कर देंगे। Yeah, what's cracking? I sold some stock yesterday and I totally agree. This is she. What's your fucking problem? Hey, dude, what's going down? Keep away if you don't want trouble. Do you want to fight me?